औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वाहदहू ला शरीक है, मल्क कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल नबीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं, ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का टॉपिक है, हमारा जो आज का मौजू है, ये खांसी, जुकाम, गले की खराश, गले की खरखराहट या गले की दुखन, गले का बैठ जाना, इसके ऊपर है। खासतौर पर जो खांसी है आजकल मौसमी वो चल रही है, खुश्क खांसी, और हमारा जो नुस्खा है ये भी इसी हवाले से है, क्योंकि तो इसलिए ये दवा जो है अब दोस्तों के सामने डिस्प्ले पे पेश की जा रही है अपने प्लेटफार्म के ऊपर। एक बेहतरीन किस्म का नुस्खा है, इसका नाम है हब्बे सुरफा। हब्बे सुरफा बड़ा मशहूर मारूफ नुस्खा है तिब्बी फार्माकोपिया का, जो नज़ला जुकाम, गले की खराश के ऊपर काम करता है और बेहतरीन असरात का हामिल नुस्खा ये है, बेहतरीन रिजल्ट का हामिल ये नुस्खा है और इसके मुजरब तरीन रिजल्ट हैं। नुस्खे की तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें, ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। याद रहे, यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें सलीम दवाखाना बुलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों का विजिट करें। चैनल पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें, ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं, तो इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल है, जैसा कि डिस्प्ले पे आप देख भी रहे हैं, पहले नंबर पे है इसमें गोंद कीकर। गोंद कीकर जो लेनी है आपने, ये मैं आपको थोड़े से अज़ा इसलिए बता रहा हूं कि आम बंदा भी आसानी के साथ इसको घर में थोड़ी मिकदार में बना सकता है, वरना हम इसकी मिकदार जो है वो ज्यादा बनाते हैं। आपने 10-10 ग्राम तमाम अद्वियात लेनी है, हम वजन नहीं तमाम अद्वियात हैं। गोंद कीकर 10 ग्राम है। उसके बाद इसमें गोंद कतीरा है, कार्ड के नीचे देखें डिस्प्ले पे, गोंद कतीरा ये भी 10 ग्राम आपने लेने हैं। उसके बाद इसमें निशास्ता है, आम किराना स्टोर से मिल जाता है, हम इसको माया भी कहते हैं और निशास्ता भी कहते हैं। 10 ग्राम इसकी का जो वजन है वो भी 10 ग्राम है। उसके बाद इसमें मुलट्ठी है, मुलट्ठी आपने पीसी नहीं लेनी, साबित लेनी है, खुद पिसाई करनी है और इस पिसाई करने के बाद जो इसका वजन है वो 10 ग्राम आपके पास होना चाहिए। उसके बाद इसमें खिशखास है, सफेद खिशखास सफेद भी 10 ग्राम लेनी है। उसके बाद इसमें बई दाना है, बई दाना जो हमारे पास पीसा हुआ अवेलेबल हुआ है, आपको कोई सादा जो है साबित मिलना है, आपको साबित मिलेगा तो आपने इसका सफूफ बनाना है। 10 ग्राम ही इसकी मिकदार है। उसके बाद इसमें मगज बादाम है, शीरी गुड़बंदी बादाम ले लें, ज्यादा अच्छे हैं, पाकिस्तानी है, देसी है, तो इसके अंदर जो ऑयल होता है वो भी ज्यादा होता है अमेरिकन बादाम से, तो आप इसको शामिल किया करें। 10 ग्राम इसकी मिकदार है। तमाम अद्वियात जो है वो हम वजन है, जितने मिकदार में आप बनाना चाहें। जो मेरे साथी हैं हुक्म कराम है वो इसको ज्यादा मिकदार में बनाएंगे मतलब के लिए, तो उसकी मिकदार लाजमी बात है कि ज्यादा रखेंगे। आम जो दोस्त हैं वो 10-10 ग्राम ले लें और इसका तमाम अद्वियात का आपने सफूफ बना लेना है। सफूफ बनाने के बाद आपने चने बराबर गोलियां बनानी है। 2 गोलियां दिन में 3 बार आप इस्तेमाल कर सकते हैं, चूस लें या पानी से खा लें। तो ये जो दवा है ये खांसी, जुकाम, नजला, गले की खराश, गले की खरखराहट, दुखन, गले की खराश, गले का बैठ जाना, उसके ऊपर बेहतरीन किस्म का रिजल्ट है इसका। हमारे जो मुकर्रर हज़रात हैं जो तकरीर वगैरह करते हैं या जिनका बोलने वाला काम है, वो अगर इस दवा को हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और चूसते हैं, दिन में 2 से 3 बार इस गोली को चूस लेते हैं, तो उनका गला जो है वो बिल्कुल फ्रेश रहेगा, ताज़ा रहेगा और किसी किस्म का जो है उनका गले के दुखन वगैरह नहीं होगी, दर्द नहीं होगा गले में, और उनकी आवाज़ जो है वो भी सुरीली रहेगी। आप भी इस नुस्खे को बनाएं, इस्तेमाल करें और अपने फीडबैक से हमें लाजमी आगाह करें। आपके जो फीडबैक है
وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں ہوا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کی مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔